हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को नया एलईडी बल्ब किस प्रकार से तैयार किया जाता है यह वीडियो में दिखा रहे हैं। इसके लिए आपको एलईडी सर्किट एवं एलईडी कवर की ज़रूरत है। ये देखिए, जो आप देख रहे हैं ये एलईडी कवर है और ये उसका ऊपर का होल्डर में जो लगता है। ये आपको इस प्रकार से फिट करना है। इसके बाद हल्का हल्का सा इसे टाइट करना, दबाना है हल्का सा। दबाने के बाद टायर को हल्का सा सीधा करना है। ये एलईडी का बल्ब है। अब इसे इस प्रकार से आपको लगाना है। सोल्डिंग कर रहा हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये मेन लाइन है, मेन का वायर है जो आप देख रहे हैं। मैं सोल्डिंग कर रहा हूँ अभी। कितने अच्छे प्रकार से सोल्डिंग हो चुका है। अब इसे चेक कर लेते हैं। लाइन दे दिए हैं। अब देखिए, चेक कर रहे हैं। ये सीरीज बोर्ड से मैं चेक कर रहा हूँ इसे। देखिए, ये इंडिकेटर जल रहा है, करंट है इसमें। ये देखिए, मैं चेक कर रहा हूँ इसे। ये देखिए, जल रहा है, ये काम कर रहा है। करंट आ रहा है इसमें। ये देखिए, जल रहा है। अब मैं लाइट ऑफ कर देता हूँ। इस शॉर्ट चेकिंग के लिए आप यूज कर सकते हैं इस मीटर का। मैं अभी शॉर्ट चेक कर रहा था। अब मैं इसमें नट कस रहा हूँ।
ये दूसरा नट है। इसके नीचे सिल्वर दिया हुआ है, जो कि एलईडी बल्ब जब जलता है तो वो हल्का सा हीट होता है, उस हीटिंग को अपनी ओर खींचने के लिए ही ये सिल्वर दिया जाता है। देखिए ये फिटिंग हो चुका है। ये इसका कवर है, ये लगा दिए हैं। ये देखिए एलईडी बल्ब बन के तैयार है। अब मैं इसे दोबारा चेक कर रहा हूँ। लाइन दे दिया हूँ। अब ये देखिए चल रहा है। इसकी सर्किट का प्राइस 20 रुपये है और इसके एलईडी का प्राइस 15 रुपये है और इसके कवर का प्राइस 10 रुपये है। अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।